हे गाइस, मैं डॉक्टर नवोदित अवस्थी एक बार फिर से हाजिर हूँ आपके सामने आपके यूट्यूब चैनल मेडिकल इंटरेस्ट मेडिजेटिक्स में। तो बच्चों, हम पिछले लेक्चर में हम लोगों ने कार्डियक साइकिल को पूरे टॉपिक को कम्प्लीटली कवर कर लिया था। उसमें जो भी इवेंट्स हो रहे थे हमने उन सभी को कम्प्लीटली देख लिया था। आज हम उनसे ही कार्डियक साइकिल से रिलेटेड कुछ टर्म हैं उनको देखने जा रहे हैं, और उससे जो भी क्वेश्चन हमारे एग्जाम में एनसीईआरटी के बाहर के भी जो बनते हैं हम उनको भी डिस्कस करेंगे। जैसे कि स्ट्रोक वॉल्यूम हो गया, हार्ट रेट हो गया, और कार्डियक आउटपुट, और उसके साथ साथ ही हार्ट के जो भी साउंड होते हैं लब डब, उन सभी को हम देखेंगे। तो देखो, जब मैंने आपको वेंट्रिकुलर सिस्टोल फेज यहाँ बताई थी तब मैंने आपको यहाँ बताया था कि जब वेंट्रिकुलर की मसल में कॉन्ट्रैक्शन होता है यानी कि सिस्टोल होता है तो वो ब्लड इन सेमी ल्यूनार वॉल्व्स के थ्रू ये इधर चला जाता है एओर्टा में, और यहाँ से ये चला जाता है पल्मोनरी आर्टरी में। तो यहाँ पे ये क्या होगा, जब वेंट्रिकुलर सिस्टोल होगा तो ये सेमी ल्यूनार वॉल्व ओपन हो जाएंगे और ब्लड मूव करेगा। तो प्रत्येक वेंट्रिकल में से लेफ्ट और राइट ऐसे ही प्रत्येक वेंट्रिकल में से कुछ अमाउंट ऑफ ब्लड जाएगा ना। यहाँ से मैं बोल रहा हूँ ब्लड जाएगा, मतलब कि ब्लड का कुछ वॉल्यूम कुछ अमाउंट मूव करेगा। तो वो अमाउंट हर बार अगर एक बार इसने कॉन्ट्रैक्ट की वेंट्रिकल की मसल, यानी कि एक बार जब वेंट्रिकुलर सिस्टोल हुआ तो लगभग 70 ml 70 ml ब्लड होता है जो कि इस वेंट्रिकल से बाहर निकलता है। एक वेंट्रिकल से एक बार में, एक सिस्टोल में 70 ml ब्लड बाहर निकलता है। तो इस अमाउंट को जो एक बार में बाहर निकला है, इस अमाउंट को बोला जाता है स्ट्रोक वॉल्यूम। अगर मैं इसकी डेफिनेशन की बारे में बात करूं तो ये हो जाएगा द अमाउंट ऑफ ब्लड पंप्ड बाई ईच वेंट्रिकल इज स्ट्रोक वॉल्यूम। सिर्फ मैंने ये बोला है कि एक वेंट्रिकुलर सिस्टोल में जितना भी अमाउंट ब्लड इसमें से वेंट्रिकल में से बाहर निकला है वो स्ट्रोक वॉल्यूम है, जो कि 70 ml। अब देखते हैं, यहाँ देखो, यहीं से इसी से रिलेटेड दूसरी डेफिनेशन निकल के आती है, वो क्या है, कार्डियक आउटपुट, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा उसमें एग्जामिनर कन्फ्यूज भी करता है। देखते हैं कैसे। अब ये तो मैंने केवल अमाउंट ऑफ ब्लड की बात करी, यहाँ कहीं भी मैंने टाइम को कहीं भी नहीं लेके आया हूँ मैं पूरी डेफिनेशन में। दस अमाउंट ऑफ ब्लड पंप्ड बाई ईच वेंट्रिकल इज 70 ml, दैट इज स्ट्रोक वॉल्यूम। अगर मैं इसके टाइम के विद रिस्पेक्ट में अगर इसको बोलूं, यानी कि मैं अगर बोलूं कि एक मिनट के अंदर अगर इस वेंट्रिकल ने टोटल कितना ब्लड पंप किया है, तो वो हो जाएगा बेटा हमारा कार्डियक आउटपुट। वो हो जाएगा हमारा कार्डियक आउटपुट। देखो, आउटपुट जैसे तो आप अगर देखोगे तो नाम से ही समझ में आ रहा है, कार्डियक मतलब कि हार्ट से जो भी आउटपुट हमको निकल रहा है। आउटपुट का मतलब है कि एक मिनट के अंदर इस वेंट्रिकल में से जितना भी ब्लड हमको निकलेगा। तो देखो, एक बीट में निकल रहा है 70 ml। एक बार जब वेंट्रिकुलर सिस्टोल हो रहा है, एक बार इसकी जब मसल कॉन्ट्रैक्ट करेंगी तो इन सेमी ल्यूनार वॉल्व्स के थ्रू जो ब्लड जा रहा है वो है 70 ml। और एक मिनट में हमको कितनी बार कॉन्ट्रैक्ट कराना है इसको, तो ये मैंने आपको बताया था, जब लास्ट लेक्चर में बताया था कि लगभग 70 से 72 बार ये एक उसमें बीट करता है। लगभग 72 बार एवरेज बोलते हैं, रेंज ऐसे होती तो है 70 to 75 76, बट एवरेज बोला था 72 टाइम्स होता है कि बीट करता है। मतलब कि 72 टाइम्स ही वेंट्रिकुलर सिस्टोल फेज आएगी। मतलब कि यही जो ब्लड निकला है ये 70 ml, ये लगभग 72 बार बाहर निकलता है। ये 70 ml ब्लड जो निकला है ये 72 टाइम्स बाहर निकलता है एक मिनट के अंदर। तो यहाँ से हम एक मिनट के अंदर निकलने वाले ब्लड को कैलकुलेट कर सकते हैं, जो कि लगभग 5 लीटर आएगा बेटा। तो ये अपना क्या है, कार्डियक आउटपुट। आपको ये डाटा याद रखना है, इसकी डेफिनेशन भी याद रखनी है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। स्ट्रोक वॉल्यूम कितना है, 70 ml। लेकिन अगर मैंने यही बात कर ली कि एक मिनट में कितना ब्लड निकल रहा है, तो उसमें मैंने हार्ट रेट से गुणा किया। ये बीट, हार्ट बीट मतलब कि ये हार्ट रेट है। हार्ट रेट से मैंने इसमें मल्टीप्लाई किया 70 ml का, तो अपने पास निकल के आ गया 5 लीटर। तो एक मिनट में वेंट्रिकल से, याद रखना है आपको यहाँ पे डेफिनेशन में, ईच वेंट्रिकल, प्रत्येक वेंट्रिकल से निकलने वाले ब्लड को कहा जाता है कार्डियक आउटपुट। एक वेंट्रिकल से निकलने वाला ब्लड इनटू उसकी हार्ट रेट, यानी कि एक मिनट में वो कितना निकल रहा है, तो वो हो गया कार्डियक आउटपुट। अब देखो, यहाँ से कार्डियक आउटपुट का हम एक फॉर्मूला यहाँ फ्रेम कर सकते हैं, स्ट्रोक वॉल्यूम इनटू हार्ट रेट। यहाँ से देखो, अब यहाँ से हम जो भी इसमें वेरिएशन हो सकते हैं उनको हम समझ सकते हैं। देखो, कार्डियक आउटपुट क्या है, स्ट्रोक वॉल्यूम इनटू हार्ट रेट। हार्ट रेट का स्ट्रोक वॉल्यूम के साथ मल्टीप्लिकेशन ही देगा हमको कार्डियक आउटपुट। अब देखो, अगर मैं या तो हार्ट रेट में कुछ चेंज कर दूं या फिर मैं स्ट्रोक वॉल्यूम में कुछ ना कुछ चेंज कर दूं, तो क्या मैं कार्डियक आउटपुट को वेरी कर दूंगा ना। अगर मैंने हार्ट रेट को चेंज कर दिया तो भी कार्डियक आउटपुट चेंज हो जाएगा, और मैंने स्ट्रोक वॉल्यूम को भी अगर चेंज कर दिया तो भी कार्डियक आउटपुट चेंज हो जाएगा। अब मैं सबसे पहले बात करता हूँ यहाँ हार्ट रेट के बारे में। जैसे कि हार्ट रेट है, अगर ये इंक्रीज हुई तो क्या होगा, कार्डियक आउटपुट भी इंक्रीज हो जाएगा। जैसे कि एक्सरसाइज के दौरान सबसे पहला वेरिएशन देख लेते हैं, एक्सरसाइज में आप लोगों को ही मालूम है कि क्या होता है, अपना हार्ट रेट बढ़ जाता है। तो हार्ट रेट बढ़ता है तो उस समय क्या हो जाता है,
कार्डियक आउटपुट भी बढ़ जाता है। दूसरा एग्जांपल चलो देख लेते हैं कि हम लोग जब हाई एल्टीट्यूड पे जाते हैं, जब हाई एल्टीट्यूड पे जाएंगे तो क्या होता है कि उस समय हाइपोक्सिया कंडीशन आ जाती है। उस समय बॉडी को जो मिलने वाली ऑक्सीजन का अमाउंट है वो कम हो जाता है। तो इसलिए क्या होता है, बार बार अपने हमको रेस्पिरेशन की रेट बढ़ानी पड़ती है, अपनी हार्ट रेट बढ़ानी पड़ती है। तो उसके साथ क्या हो जाता है, हाइपोक्सिया होगा तो उससे हार्ट रेट बढ़ेगी, और हार्ट रेट बढ़ेगी उससे क्या होगा, कार्डियक आउटपुट भी बढ़ेगा। तो यहाँ आपने ये देख लिया कि हार्ट रेट से किस तरीके से वेरी कर रहा है कार्डियक आउटपुट। यहाँ हार्ट रेट चेंज हो रही है देखो एक्सरसाइज में भी, और हाई एल्टीट्यूड के केस में भी, तो हार्ट रेट भी चेंज हो गई। अब बात करूँ मैं स्ट्रोक वॉल्यूम की, तो देखो बच्चों, जो एथलीट्स होते हैं उनके अंदर क्या होता है, उनमें हार्ट रेट तो अपने जैसा ही होता है, लेकिन उनमें जो है इस मतलब ब्लड, इस वेंट्रिकल में से जो निकलने वाला ब्लड है वो ज़्यादा होता है। उनके अंदर हार्ट रेट तो कांस्टेंट रहता है, यानी कि अपने जैसा ही है, उनके अंदर स्ट्रोक वॉल्यूम ज़्यादा है। तो स्ट्रोक वॉल्यूम भी अगर ज़्यादा होगा तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल देखो इस फॉर्मूले में, तो वो भी क्या करेगा, कार्डियक आउटपुट को बढ़ा देगा। तो ये क्वेश्चन पूछा गया है कि जो एथलीट्स होते हैं उनमें कार्डियक आउटपुट के बड़े होने की वजह क्या है। तो एक ऑप्शन आएगा आपके सामने हार्ट रेट, तो आप दो तो एलिमिनेट कर दोगे, बच जाएंगे आपके सामने हार्ट रेट और स्ट्रोक वॉल्यूम। तो यहाँ आपको याद रखना है कि स्ट्रोक वॉल्यूम की वजह से ही एथलीट्स में ये बढ़ा हुआ होता है ये कार्डियक आउटपुट। तो यहाँ तो अपना ये कार्डियक आउटपुट, हार्ट रेट और स्ट्रोक वॉल्यूम वाली चीज़ें क्लियर हैं। अब मैं आपको बताता हूँ हार्ट साउंड के बारे में। अब देखो, हमारे हार्ट में कई सारी इवेंट्स हो रही हैं, जैसे कि एक तो हो गया या इसकी मसल का कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन, हार्ट की मसल का, और ये हो गया वॉल्व्स का ओपन होना बंद होना। तो टोटल 4 प्रकार के साउंड हमारे हार्ट से निकलते हैं। स्टार्टिंग के जो 2 हैं, फर्स्ट और सेकंड साउंड, उनको बोलते हैं मेजर हार्ट साउंड, और थर्ड और फोर्थ को बोलते हैं माइनर हार्ट साउंड। थर्ड और फोर्थ है उनको बहुत ही स्पेशलाइजेशन चाहिए उन हार्ट को, उन साउंड को सुनने के लिए। बाकी फर्स्ट और सेकंड है ये आसानी से स्टेथोस्कोप की मदद से सुने जा सकते हैं। वो कौन कौन से साउंड हैं और किसकी वजह से होते हैं ये इंपॉर्टेंट है आपको याद रखना। तो ये ज़रा देख लेते हैं हम। तो पहला हार्ट जो साउंड होता है वो होता है लब, ठीक है। जब आप स्टेथोस्कोप वो इंस्ट्रूमेंट होता है जो आपने देखा होगा, डॉक्टर ईयरफोन की तरह कान में लगा के वो सुनता है आपके हार्ट बीट को और उन साउंड को। तो जब पहले वाले केस में क्या हो रहा है, बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड जब आपके वॉल्व बंद होंगे, जब बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड वॉल्व जब आपके क्लोज होंगे, उस समय जो साउंड जनरेट होगा वो होगा लब। और दूसरा जो होता है वो होता है डब। इसमें क्या होगा, जो आपके सेमी ल्यूनार वॉल्व्स जब आपके क्लोज होते हैं तो उस समय जो साउंड जनरेट हो रहा है दैट इज डब। तो आपको ये याद रखना है, लब साउंड और डब साउंड। लब होता है, ये होता है बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड के बंद होने से, और डब जो होता है वो होता है सेमी ल्यूनार वॉल्व्स के बंद होने की वजह से आता है डब। कई बार कुछ जब गड़बड़ हो जाती है हार्ट में, जब एबनॉर्मलिटी आ जाती है तो कुछ मरमर लाइक साउंड भी प्रोड्यूस होने लगता है, इनके बीच में कुछ मरमर जैसा साउंड भी आने लगता है। तो वो जब कोई एबनॉर्मलिटी है उसके डायग्नोसिस में काम आता है। तो इन सभी का यूज एक्चुअली देखा जाए तो ये क्लिनिकल डायग्नोसिस में बहुत ज़्यादा है, लब डब। और ये जो मैंने आपको थर्ड और फोर्थ हार्ट साउंड बताए उनका भी, भले ही वो स्पेशलाइजेशन चाहिए उनको सुनने के लिए, लेकिन फिर भी वो जब सुनाई देंगे जब आपके हार्ट में कोई ना कोई एबनॉर्मलिटी होगी, ठीक है। तो ये हो गए हमारे हार्ट साउंड। एक बार जल्दी से रिवीजन कर लेते हैं क्या चीज़ है ये। द अमाउंट ऑफ ब्लड पंप्ड बाई ईच वेंट्रिकल इज स्ट्रोक वॉल्यूम। यहाँ मैं टाइम के बारे में बात नहीं कर रहा हूँ। स्ट्रोक वॉल्यूम और कार्डियक आउटपुट में बस इतना ही अंतर है कि यहाँ हार्ट रेट यानी कि टाइम के रेस्पेक्ट में हम बात करते हैं, और स्ट्रोक वॉल्यूम में हम टाइम को नहीं लेते, कंसीडर नहीं करते हैं, सिर्फ वॉल्यूम ऑफ ब्लड के बारे में बात करेंगे। तो वो होता है 70 ml। अब वही 70 ml एक बार के सिस्टोल में निकल रहा है, लेकिन अगर मैं 1 मिनट में बात करूं तो 1 मिनट में हार्ट हमारा 72 बार बीट कर रहा है, मतलब कि ये वेंट्रिकुलर सिस्टोल जो कंडीशन है वो 72 बार आएगी। तो मैं बोलूँ कि 1 मिनट में कितना ब्लड बाहर निकलेगा इसमें से, तो वो हम करेंगे 70 × 72, जिससे कि लगभग 5 लीटर के आसपास अपना निकल के आ जाएगा। वो है हमारा कार्डियक आउटपुट। तो यहाँ से हमने एक कंक्लूजन निकाला कि जो हमारा कार्डियक आउटपुट है वो स्ट्रोक वॉल्यूम और हार्ट रेट का मल्टीप्लिकेशन है। अब हार्ट रेट या स्ट्रोक वॉल्यूम इनमें से अगर कोई भी चीज़ चेंज होगी तो कार्डियक आउटपुट डेफिनेटली चेंज होगा। यहाँ हार्ट रेट की बात की तो एक्सरसाइज के केस में हार्ट रेट बढ़ जाता है तो कार्डियक आउटपुट भी बढ़ गया। हाई एल्टीट्यूड पे गए तो हाइपोक्सिया कंडीशन आई, उस समय भी हार्ट रेट बढ़ गया और कार्डियक आउटपुट बढ़ गया। लेकिन एथलीट के केस में क्या होता है कि हार्ट रेट कांस्टेंट रहता है, स्ट्रोक वॉल्यूम बढ़ता है, तो स्ट्रोक वॉल्यूम के बढ़ने की वजह से ये कार्डियक आउटपुट बढ़ जाता है, ठीक है। अब साउंड की बात करते हैं तो बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड वॉल्व जब क्लोज होंगे तब आएगी साउंड लब, और जब सेमी ल्यूनार वॉल्व जब क्लोज होंगे तब साउंड निकल के आती है डब। इनको सुना जाता है स्टेथोस्कोप की मदद से, और ये क्लिनिकली डायग्नोसिस में बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं, ठीक है गाइस। थैंक यू सो मच।